अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है इकरा और आप देख रहे हैं इकरा की इंफॉर्मेटिव वीडियोस। क्या आप जानते हैं कि दुनिया के कुछ ऐसे आतिफिशा भी हैं जो बहुत छोटे, ताकतवर और राख से बने होते हैं। इन्हें कहते हैं सिंडर कोन वोल्केनो। सिंडर कोन वोल्केनो आतिफिशा की वो किस्म है जो पिघले हुए लावे के छोटे छोटे टुकड़ों और राख के ढेर से बनती है। ये बाहर से एक लंबी नोकीली पहाड़ की तरह नजर आती है, जैसे किसी ने जमीन पर एक बड़ा मखरूती टेला बना दिया हो। जब आतिशफिशाई धमाके होते हैं तो लावा हवा में उछलकर ठंडा हो जाता है और छोटे छोटे पत्थर, राख और ठंडे टुकड़े वापस जमीन पर गिरकर एक ढेर बना देते हैं। ये ढेर आहिस्ता आहिस्ता सिंडर कोन की शक्ल इख्तियार कर लेता है। सिंडर कोन वोल्केनो ज्यादा ऊंचे नहीं होते। इनकी लंबाई आम तौर पर 90 से 300 मीटर तक होती है। इनके बीच में एक गहरा क्रेटर यानी गड़ा होता है जहाँ से लावा फटकर बाहर आया था। इनके धमाके आम तौर पर छोटे मगर तेज होते हैं। लावा बहुत दूर तक नहीं फैलता, लेकिन धमाके में उड़ने वाली चिंगारियां और राख पूरे इलाके को ढांप सकती है। पेरिकुटिन दुनिया का सबसे मशहूर सिंडर कोन वोल्केनो है। ये 1943 में मेक्सिको में अचानक एक खेत के बीचों बीच फट पड़ा। सिर्फ 24 घंटों में ये जमीन से एक बड़ी पहाड़ी बन चुका था। दिलचस्प बात ये है कि सिंडर कोन वोल्केनो आम तौर पर सिर्फ एक बार फटते हैं और फिर हमेशा के लिए खामोश हो जाते हैं। तो ये था सिंडर कोन वोल्केनो का राज, छोटा सा पहाड़ मगर अंदर छिपा हुआ तबाहकुन लावा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और मज़ीद ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को फॉलो करें।